हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो गाइस, आज की वीडियो हमारी इस निसान के मैग्नाइट से रिलेटेड। गाड़ी है मैग्नाइट और गाड़ी ये हमारे पास में खींच करके आई है क्योंकि गाड़ी है बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं है, पूरी गाड़ी है ब्रेक डाउन है। सो हमने सारे यहाँ पर रिले फ्यूज़ वगैरह हमने एक एक करके इसकी चेक कर लिए, सब कुछ यहाँ पर ठीक है इसका। क्योंकि गाड़ी के अंदर जो गाड़ी है वो हाफ ही सेल्फ ले रही है, फुल सेल्फ नहीं लेती है। गाड़ी के मीटर के अंदर भी कई सारी इसमें डीटी से आई हुई है, जैसी स्क्रीन के ऊपर आप देख पा रहे होगे। सो गाइस, अंदर के भी हमने रिले फ्यूज़ वगैरह हमने सारी चीज़ें इसकी चेक कर लिया प्रॉपर। तो ये रिले फ्यूज़ वगैरह बिल्कुल इस पर सारी चीज़ें यहाँ पे ठीक है। तो जैसे ही अभी हमने यहाँ पे सीट खोली है इसकी और हमने यहाँ पे कंसोल खोला है इसका, तो कुछ इस तरीके के हमें यहाँ पे सिम्टम दिखाई दे रहे हैं। जैसे देख पा रहे होगे पानी के यहाँ पे निशान दिखाई दे रहे हैं। और गाइस, यहाँ पे जो एसडीएम लगा होता है उसके अंदर भी यहाँ पे पानी गया हुआ है। ये पूरा पानी में गया हुआ है, जिसकी वजह से ख़राब हो गया है। अगर ये रिपेयरिंग हो गया तो ठीक है, नहीं तो ये रिप्लेस करना पड़ेगा। और गाड़ी के अंदर भी यहाँ पे पानी आया हुआ है। ये पूरे पानी के यहाँ पे जो निशान है वो दिखाई दे रहे हैं। जिसकी वजह से गाड़ी के अंदर ये स्टार्टिंग की प्रॉब्लम आ रही है। तो चेक करते हैं अभी इस मॉड्यूल को हम। तो चलिए गाइस, अभी हम इसका एसडीएम को हम रिपेयर करते हैं और देखते हैं क्या रिपेयर होने के बाद में ये हो सकता है या चेंज ही हमें करना पड़ेगा। सो मैं अभी आपको वीडियो के अंदर दिखाऊंगा। तो तब तक के लिए अगर आप नए हो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि टेक्निकल वीडियो आपको इस चैनल के ऊपर देखने को मिलती रहती है। सो गाइस, हमारे पास मॉड्यूल आ चुका है नया और अभी हम इसको फिटिंग करके गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करेंगे। सेम पार्ट नंबर का मॉड्यूल आ गया है हमारे पास एयर बैग का और अभी हम इसकी फिटिंग करके हम चेक कराएंगे आपको गाड़ी स्टार्ट हो रही है या फिर भी कोई प्रॉब्लम है। क्योंकि अभी हम इसके प्रोग्रामिंग करेंगे, क्योंकि इसकी मॉड्यूल की जो है वो प्रोग्रामिंग होती है सिस्टम से। तो अभी हम इसकी वो प्रोग्रामिंग भी करेंगे। तो फिर मैं चेक कराऊंगा आपको गाड़ी की क्या कंडीशन है। सो फाइनली गाइस, गाड़ी हमारी यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। जैसे आप देख पा रहे होगे हमारा ये वाला मॉड्यूल इसका ख़राब था, ये हमने रिप्लेस कर दिया है। नया मॉड्यूल हमारा ये लग चुका है गाड़ी के अंदर। सो अभी बिल्कुल हमारे यहाँ पे गाड़ी जो है ये स्टार्ट हो चुकी है, जो कि पहले नहीं हो रही थी स्टार्ट। अभी थोड़ी मोटी इसके अंदर प्रॉब्लम है, वो अभी हम सिस्टम से यहाँ पे क्लियर कर देंगे। बाकी जो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रही थी वो गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है, क्योंकि पानी की वजह से ये एसडीएम इसका ख़राब हो चुका था, ये बैग वाला मॉड्यूल, जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रही थी। तो गाइस, बिल्कुल परफेक्टली यहाँ पे गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है, जो कि पहले गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रही थी। इसके अंदर जो फॉल्ट था एसडीएम का फॉल्ट आ रहा था इसके अंदर, वो हमने यहाँ पे क्लियर कर दिया है। एसडीएम नया मंगा करके हमने लगा दिया है। तो गाइस, चलिए गाड़ी की हम करते हैं फिटिंग। पूरी गाड़ी की हम अभी ये जो खुला पड़ा है सारा अंदर का सिस्टम, इसको हम पूरे को यहाँ पे फिटिंग करेंगे और फिर हम गाड़ी का करेंगे रोड टेस्ट। क्योंकि गाड़ी के जो अंदर प्रॉब्लम थी वो स्टार्टिंग की प्रॉब्लम थी। गाड़ी अभी हमारी परफेक्टली स्टार्ट हो चुकी है, जैसे अभी आपने देखा होगा। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि टेक्निकल वीडियो आपको इस चैनल के ऊपर देखने को मिलती रहती है।